क्या आप जानते हैं सैमसंग कंपनी ने एक ऐसा ट्रक बनाकर तैयार किया जिससे ट्रक से होने वाले एक्सीडेंट बिल्कुल खत्म हो जाएंगे। क्योंकि कई बार ट्रक के अचानक ब्रेक लगाने से पीछे वाली गाड़ी से आकर टकरा जाती है और कई बार ट्रक को ओवरटेक करना भी काफी खतरनाक साबित होता है। आखिर सैमसंग कंपनी ने अपने ट्रक में क्या फीचर लॉन्च किया, चलिए जानते हैं। दोस्तों, आजकल ट्रकों में इतना सामान भर दिया जाता है कि वो खुद का वजन ही नहीं संभाल पाते और ट्रक में भी ट्रेन की तरह एयर ब्रेक का इस्तेमाल किया जाता है जिससे ट्रक थोड़ी दूर जाकर रुकता है। ऐसे में छोटी गाड़ियों की सुरक्षा देखते हुए सैमसंग कंपनी ने एक ऐसा ट्रक लॉन्च किया जिसके आगे की तरफ वायरलेस कैमरा लगा है। ये कैमरा ट्रक के आगे का व्यू पीछे की डिस्प्ले पर दिखाता रहता है। इस वीडियो डिस्प्ले की वजह से ट्रक के पीछे ड्राइव करने वाला साफ साफ ट्रक के आगे का दृश्य देख सकता है और वो आसानी से ट्रक को ओवरटेक कर देता है।